तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। तो आज हम लोग जाने वाले हैं, कहाँ जाने वाले हैं? निमुर्दा। झिमुरदा। ठीक है, झिमुरदा में क्या प्रॉब्लम हो रहा है गाड़ी में? एक गाड़ी बहुत दिन से परेशान है, उसका इंसुलेटर छोड़ रहा है। उस गाड़ी का स्लेटर छोड़ रहा है, ठीक है। और उस गाड़ी में बाकी होली में लैपटॉप बहुत बार लगवाया लेकिन सही नहीं हो पाया। सिंगरौली में काफी बार लैपटॉप लगवा चुका है, ठीक है। उसके बाद भी वो सही नहीं हुआ है। अब हम लोग को जाके देखना है कि क्या प्रॉब्लम ऐसा हो रहा है जो बार बार इश्यू आ रहा है, ठीक है। इंसुलेटर पैडल भी नया हो गया है। स्लेटर पैडल भी नया लग चुका है और बाकी वायरिंग वगैरह भी तो वो लोग चेक किए ही होंगे, ठीक है। और बाकी अब जाके क्लियर करते हैं हम लोग कि क्या इश्यू है। फिर डीजल लाइन का दिक्कत है कि वायरिंग से दिक्कत है? हाँ, डीजल लाइन से भी दिक्कत होता है तो भी गाड़ी दिक्कत करती है। काफी नए ड्राइवर होते हैं तो उन लोगों को समझ में नहीं आता है, और मिस्त्री को तो लमसम समझ में आना चाहिए। बाकी हम लोग चलते हैं, चलने के बाद समझ में आएगा कि क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तब तक बने रहिए हमारे न्यू ब्लॉग पे। बरेतर आ गया, बने रहिए हमारे ऐसे ब्लॉग पे, ठीक है। बाकी और जिस भी भाई को काम कराना होगा, डिस्क्रिप्शन में नंबर पड़ा है, आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप लोग वीडियो में आना चाहते हैं तो कांटेक्ट करके आ जाइए, काम हम कराइए, आ जाइए वीडियो में, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी बने रहिए वीडियो में। बने रहिए। तो हम लोग आ चुके हैं और गाड़ी किधर है? पार्किंग में कहीं खड़ा है। पार्किंग में कहीं गाड़ी खड़ा है, ठीक है। चलिए चल के देखते हैं किधर है गाड़ी। उधर हो सकता है। गाड़ी के पास हम लोग पहुंच गए हैं। गाड़ी इधर पार्किंग में लगा हुआ है। स्ट्रिंग पी रहा है नाटू इंजीनियर। गाड़ी के पास जस्ट पहुंच ही गए हम लोग। देखो पूरा पार्किंग है, इधर वॉशिंग बन रहा है। वहीं से बहुत बड़ा, वहीं से बहुत बड़ा है। वहाँ काम हो पाएगा। गाड़ी का ड्राइवर नहीं है, लेकिन इस गाड़ी का ड्राइवर को बोल रहे हैं अभी उस गाड़ी में बैक करके सही जगह लगाएगा। वहाँ क्लीन जगह थोड़ा है, वहाँ पे लगवाएंगे। यार इतना काहे बहुत ज्यादा काम हो जाएगा हमको लग रहा है। एक डब्बा तार ज्यादा थोड़ी होता है। क्या मीटर होगा? आप देखिए 25 लीटर हो जाएगा। इतना ज्यादा हो जाएगा। 300 रुपया दिया ना, 300 साढ़े 300 का दिया। 350। हाँ महाराज देखिए ना। दूसरा ड्राइवर आया है, इसको बोले हैं वहाँ दूसरे जगह लगाएगा। बस गाड़ी निकल गई है, अब दूसरी जगह लगवाएंगे। गाड़ी लगा दिया। कितना खा लो भाई?
ड्राइवर को गुटखा का ऑफर दिया जा रहा था, ड्राइवर मना कर दिया। इसमें 1696 कोड है, देखिए आप 1696 का काउंट बहुत है, इसलिए एक्सीलेटर छोड़ रहा है इस गाड़ी का। इसको सबसे पहले करते हैं रीस्टार्ट, उसके बाद इसका काम करते हैं। सारा कुछ हम लोगों ने खोला है पूरा, ऊपर से लेके नीचे तक। चल जा ये तो बाबू थोड़ा हम इसका दवा ना हो दूसरा कभी नाटो इंजीनियर क्या कर रहे हैं सर, क्या दिक्कत है गाड़ी में? गाड़ी का वायरिंग दिक्कत है, वायरिंग प्रॉब्लम मिला है, ठीक है। इतना देर से हम लोग परेशान हुए बहुत, देख लीजिए। वो तो कुछ काम किया नहीं, उसका हाथ सादा है, मेरा देखिए हम बहुत काम किए, मेरा हाथ गंदा है पूरा, देख रहे हैं ना। खाली खटाता है, अपना तो काम करेगा नहीं। तो आगे से वायरिंग देगा मेरे को, इसके बाद फिर हम पूरा उधर जोड़े जाड़ेंगे, खाली बैठ के डायरेक्शन मारेगा ही। देखिए बोला ना आगे से खींचने के लिए, चलिए। गाड़ी का काम कंप्लीट हो गया है, अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं। कुछ काम किया नहीं है, ठीक है, जो काम किए हम किए। हम अपना हालत दिखाएं अभी। उधर चल नहीं जाएगा अनपरा। तो हेलो दोस्तों, तो वहाँ से काम करके आज हम लोग आ गए हैं। वहाँ गाड़ी ठीक हो गया उनका, मुर्दा से। क्या प्रॉब्लम हुआ था बता? उसका 1696 कोड आ रहा था, वायरिंग का दिक्कत था। वायरिंग का दिक्कत था, बहुत दिक्कत हुआ वायरिंग उसका करने में। हुआ, हाथ पूरा गंदा हो गया था। हाथ उसका तो गंदा नहीं हुआ, मेरा पूरा हाथ वगैरह चेहरा वगैरह देख सकते हैं। बाकी बने रहिए ऐसे ही ब्लॉग में, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं।